अब सिम्बा तैयार था इस युद्ध के लिए, और इस युद्ध में ये अकेला नहीं था बल्कि इसके दोस्त भी इसके साथ थे। अब सिम्बा निकल पड़ता है अपने घर की तरफ, और तभी यहाँ बूढ़ा शेर सिम्बा की माँ को कहता है, तुम मेरी रानी बन जाओ, अभी भी वक्त है, तुम्हारा पति एक डरपोक और कायर था। तभी सिम्बा की माँ कहती है, मेरे पति डरपोक नहीं बल्कि तुमसे ज्यादा ताकतवर थे और बहादुर थे। ये बात सुनकर बूढ़े शेर को गुस्सा आ गया था और वो गुस्से से सिम्बा की माँ को मारने लगता है। तभी वहाँ पर दहाड़ता हुआ सिम्बा आता है। बूढ़ा शेर उसे देखकर डर जाता है, उसे लगता है कि ये सिम्बा का पिता होगा, लेकिन सिम्बा कहता है कि मेरी माँ से दूर रहो। सिम्बा की माँ उसे देखकर बहुत ज्यादा खुश थी। तभी सिम्बा बूढ़े शेर यानी अपने चाचा से कहता है, तुम्हारे पाप का घड़ा भर चुका है। लेकिन बूढ़ा शेर कहता है कि भूलो मत, मैं तुम सबका राजा हूँ। भेड़िए भी बहुत ज्यादा गुस्से में थे। तभी नाला वहाँ आती है और कहती है, अब सिम्बा ही हमारा राजा है। सिम्बा के परिवार वाले भी बूढ़े शेर से लड़ने के लिए तैयार थे। सिम्बा कहता है, हार मान लो चाचा, तुम्हें एक नई जिंदगी मिल जाएगी। तभी बूढ़ा शेर कहता है कि तुम भूल चुके हो कि तुम्हारे पिता ही तुम्हारी वजह से मारे गए थे, और तुम इस बात को सबके सामने कबूल करो। तभी सिम्बा उस बात को कबूल करता है